ये है जंगल का गुंडा हनी बेजर। तो वो कुछ नहीं, ये सुबह में बिच्छू का नाश्ता करता है और किंग कोबरा के जहर का नशा, फिर कुछ घंटे नशे में धुत रहने के बाद फिर उठता है, फिर सांप का नशा करता है। पर यही नहीं, ये अपने से बड़े जानवरों से पंगा लेता है और पार्ट टाइम में शेर और चीते के बच्चों को किडनैप करता है। और डरता तो शेर के बाप से भी नहीं है, इसलिए तो ये दुनिया का सबसे निडर जानवर है। और दिमाग इतना है, इसे तुम कहीं पर भी बंद कर दो, अपना खुराफाती दिमाग लगाकर वहाँ से निकल ही जाएगा। और शेर की तो इतनी फटती है, इससे 2 कदम पीछे ही रहता है, लेकिन शेर इससे लड़ाई में जीत सकता है, मगर अपनी मेन चीज खो सकता कहना क्या चाहते हो? है। अरे चच्चा, ये वहाँ पर भी हमला कर देता है, इसलिए शेर इसे देखकर कहता है, ये तो सब गुंडा लोग रे, भाग रे।